Very good morning, dear friends. Myself, Dr. Vikrant Sudhakar Palekar. I am working as assistant professor in Gokhale Education Society's Arts, Commerce and Science College, Jawahar Palghar. Welcome in the lecture series on the topic polymers. So this is a session in which we are going to see some of the concepts related with the additives to the polymers and what are biodegradable polymers. Till now, we have understood the different concepts related with the polymers. So this is the last session on which this particular topic. So let us see what are basically polymers. As we know that these are the macromolecules and they contain the repeated units of monomers. So many times whatever the polymer is being formed, as we know that polymers is having a number of applications in various different areas. So when you want to have a very good applicability of that particular polymers, you need to add some material which can increase their properties in terms of different aspects. So basically, what are additives? Generally, हम लोग बोलते हैं कि additives जो है वो ऊपर से डाले जाते हैं. Okay, just like in food ingredients, हम लोग ऊपर से कुछ चीजें डालते हैं. So basically, additives. जब भी कोई पॉलीमर उसके जो प्रॉपर्टीज़ है वो पुअर होती है लाइक टेंसाइल स्ट्रेन एंड मैकेनिकल स्ट्रेंथ. सो इन ऑर्डर टू इम्प्रूव दिस दोज प्रॉपर्टीज़ फिजिकल प्रॉपर्टीज़ एंड दे शुड हैव द गुड मैकेनिकल प्रॉपर्टीज़ देयर हैज़ बीन डन द एडिशन ऑफ केमिकल कंपोनेंट्स कॉल एज एडिटिव्स ड्यूरिंग पॉलीमराइजेशन प्रोसेस. जब कोई पॉलीमराइजेशन प्रोसेस किया जाता है उसमें से एक्सटर्नली एडिटिव्स ऐड किए जाते हैं. सो व्हाट इज द पर्पज ऑफ एडिंग एडिटिव्स? दे इंक्रीज द मैकेनिकल प्रॉपर्टीज सच एज टेंसाइल स्ट्रेन मैकेनिकल स्ट्रेन ऑफ दैट पर्टिकुलर पॉलीमर एंड दैट पॉलीमर व्हाट यू आर गोइंग टू फॉर्म विल हैव वेरी गुड एंड एक्सलेंट प्रॉपर्टीज. सो व्हाट एवर द एडिटिव्स आर बींग एडेड बेस्ड अपॉन दैट दे आर बींग क्लासिफाइड इन टू थ्री टाइप्स नेमली प्लास्टिसाइजर्स स्टेबिलाइजर्स and fillers. So these are the three components which can be added to polymer in order to increase their mechanical properties. Let us go through the plasticizers. So basically these are the low molecular weight organic liquid which are added to polymer to increase the flexibility of polymer. Polymer ki jo flexibility hai wo increase karne ke liye plasticizers add kiye jate hain. So basically when we add the plasticizers to polymer, what they do, they reduce the brittleness of that particular polymer and hence increases utility. So they can penetrate the matrix of the polymer and causing polar attractive forces between it at the chain segment. So because of that, the polymer becomes more flexible. Agar koi polymer फ्लेक्सिबल ज़्यादा है तो उसके एप्लीकेबिलिटी बढ़ती है. सो उसकी यूटिलिटी बढ़ती है. देन द इफिशियंसी ऑफ प्लास्टिसाइजर डिपेंड्स अपॉन द सोल्युबिलिटी पोलैरिटी एंड डेंसिटी. सो दीज आर द फैक्टर्स विच मेनली कंसिडर्ड फॉर द प्लास्टिसाइजर्स प्रॉपर्टी. इवन हार्ड ब्रिटल पॉलीमर कैन बी इजीली प्रोसेस बाय एडिशन ऑफ प्लास्टिसाइजर. अगर कोई हार्ड पॉलीमर्स है उनकी एप्लीकेबिलिटी भी बढ़ाई जाती है बाय एडिशन ऑफ प्लास्टिसाइजर्स. सो जनरली प्लास्टिसाइजर्स कैन बी अ डाई अल्काइल ईस्टर और अराइल इनऑर्गेनिक ईस्टर्स. ये कंपोनेंट यूज किए जाते हैं. इन द नेक्स्ट स्लाइड वी विल सी व्हाट इज द बेसिकली स्ट्रक्चर ऑफ दैट. बट रिमेंबर दिस आर द डाई अल्काइल ईस्टर्स और देर आर सम इनऑर्गेनिक ईस्टर्स ऑल्सो एडेड. सो जनरली डाई ब्यूटाइल थलेट विच इज बींग एडेड एज अ प्लास्टिसाइजर वेरी वेल नोन कंपाउंड इज. देन नेक्स्ट वन इज डाई ऑक्टाइल सिबैकेट. सो दिस इज अ कंपोनेंट विच इज एडेड इन ड्यूरिंग द प्रोसेस ऑफ पॉलीमराइजेशन एज अ प्लास्टिसाइजर. देन ट्राइक्रिसाइल फॉस्फेट. सो दिस इफ यू सी ऑल दिस कंपोनेंट दे आर ईस्टर्स. ओके सी डबल बॉन्ड ओ डैश सी डबल बॉन्ड ओ डैश. सो इट इज अ ईस्टर फॉस्फोरिक ईस्टर. सो दिस इज अ example of plasticizer which can be added as a plasticizer in order to increase the utility of the polymer. Then other plasticizer can be paraffin oil, glycerol, etc.
they can be also be used. Then the next one is stabilizer. Second additive is stabilizer. Stabilizers means what? It is stabilizing some process. So let us see what is stabilizer. It is a substance which is then added to polymer to chemically stabilize the polymer and arrest its degradation. Already we know what is the process of degradation. The polymer can be broken down into fragments. So that particular process, if you want to stop or if you want to reduce, then we need to add the stabilizers. So basically what they do, they chemically stabilize the polymer. This is the thing what basically stabilizers do. The polymers are not chemically stable. They can change their color or gradually decompose. Sometimes gases are evolved. ये एप्लीकेशन हम लोग नॉर्मल एप्लीकेशन में भी देखते हैं कि मेनी टाइम्स पॉलीमर का जो कलर है वो जैसे उसके यूटिलिटी बढ़ती है उसका कलर कम हो जाता है. इफ़ वो उसको सन में अगर रहता है या फिर अदर कुछ फैक्टर्स है. सो बेसिकली इफ़ यू वांट टू मेक दैट पर्टिकुलर पॉलीमर टू बी वेरी स्टेबल द स्टेबलाइजर्स कैन हेल्प यू. PVC is a colorless but gradually changes color and is thermally unstable. मैंने already आपको बताया कि PVC के जो materials है वो change करते हैं color because they are thermally unstable. Higher temperature पे उनका color change होता है. If you are the stabilizer, this thing we can stop. Then stabilizer is added to neutralize HCl and stop further degradation. Stabilizer added may be organic, inorganic or organometallic compound. So this compounds is having very vast class of compounds. Then antioxidants are good stabilizers of a number of polymers used to repair the prevent chain break or absorb UV radiation. Antioxidants or compounds rehte, they can also be a very good stabilizer also because many times they prevent the chain breaking, that is mean they prevent the degradation process or absorb UV radiation. So generally zinc octate, sodium carbonate, calcium oxide, barium oxide, organic tin compound and epoxy oil can be very good stabilizers also. Along with that, antioxidants, we will see this is a very good commercial antioxidant that is being called as a BHT, butylated hydroxytoluene. So it is very well known and a very good use the antioxidant BHT, which can stop the degradation process. Then diphenylamine, it is also used as an antioxidant. So this is a thing which is related with the stabilizers. So stabilizers are the compound which chemically stabilizes the polymer by reducing or stopping the degradation process. Then fillers. फिलर्स जनरली हम लोग किस चीज़ को बोलते हैं कि जो जगह ऑक्यूपाई करता है. कोई अगर पर्टिकुलर बड़ी जगह है उसको हमको दिखना चाहिए कि ये पूरी जगह ऑक्यूपाई की गई है, तो फिलर्स दैट पर्टिकुलर थिंग. फिलर्स इज नथिंग बट इज द कंपोनेंट विच फिल्स अप द गैप्स व्हाट आर द प्रेजेंट इन बिटवीन. सो इट इज इन दैट वे. बट लेट अस सी व्हाट इज एक्चुअल फिलर्स विच आर यूज इन द पॉलीमर्स एज अ एडिटिव्स. Fillers are inert substance which are added to polymer and are mainly used to increase the bulk of the polymer, thereby reduce cost of the polymer. So basically what? They increase the bulk. Bulk matlab what? Size badhata hai ya area badhata hai. So thereby reduce the cost of the polymer. So the polymer looks very bulky. It also helps to improve the physical stability of that article made from the polymer. It helps to reduce the cost of commercial polymers. So if you want to increase reduce the cost, then this particular thing can be used. Then what are the examples of filler? Let us listen. Asbestos powder, sawdust, gypsum, paper fabrics, etc. added as a filler which do not affect on the polymers chemically. So these are the fillers jo generally use kiye jate hai एज अ फिलर्स. मेनी टाइम्स हम लोग देखते हैं कि सॉडस्ट जो है लकड़ी का भूसा रहता है या फिर एस्बेस्टस रहता है. पेपर्स जनरली मेनी टाइम्स यूज़ किए जाते हैं.
सो दे इंक्रीज द बल्क बट दे डू नॉट अफेक्ट ऑन देयर अदर प्रॉपर्टीज. फॉर एग्जाम्पल बैकेलाइट इज द फिलर विच इज मिक्स विद एस्बेस्टस एंड सॉडस इज यूज टू मोल्ड इलेक्ट्रिकल आइटम्स टेलीफोन्स एक्सेट्रा. सो बेसिकली बैकेलाइट इज अ पॉलीमर विच इज मिक्सड विद द दिस फिलर्स एस्बेस्टस एंड सॉडस्ट फॉर मेकिंग ऑफ इलेक्ट्रिकल आइटम्स एंड टेलीफोन्स. देन नेक्स्ट कंसेप्ट वेरी इंपॉर्टेंट इज बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर. सो जनरली एज वी नो दैट पॉलीमर्स आर नॉट बायोडिग्रेडेबल जनरली बिकॉज दे कैनॉट बी डिग्रेडेड इनसाइड द एटमोसफियर नेचुरली. मेनी टाइम्स हम लोग देखते हैं कि आजू बाजू में बहुत सारे पॉलीमर्स एटमोसफियर में रहते हैं बट दे कैनॉट बी डिग्रेडेड. बहुत सारा कचरा हो जाता है इन द फॉर्म ऑफ वेस्ट. सो बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर्स इज द वन ऑफ द वेरी इंपॉर्टेंट पॉलीमर्स. जनरली दे हैव वेरी गुड प्रॉपर्टीज सच एज दे कैन बी डिग्रेडेबल. ओके सो दीज आर द पॉलीमर्स विच कैन बी डिग्रेडेड बाय माइक्रो ऑर्गेनिजम्स लाइक बैक्टेरिया फंगाई अलगाय विच आर नेचुरली प्रेजेंट इन द इन्वायरमेंट. जो एटमोसफियर में बैक्टेरिया है फंगा है या अदर बायो ऑर्गेनिजम्स है वो पॉलीमर्स को डिग्रेड करते हैं माइक्रो ऑर्गेनिज्म. डिग्रेड करते हैं मतलब कि ऑलरेडी आई हैव टोल्ड यू दे ब्रोकन इनटू स्मॉलर पार्ट्स बाय रिएक्शन कैटलाइज्ड बाय एंजाइम्स प्रोड्यूस बाय माइक्रो ऑर्गेनिज्म. सो जनरली वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म क्या करते हैं कि पॉलीमरिक चेन जो है लंबी उसको ब्रेक डाउन करते हैं स्मॉलर पार्ट्स में. ओके सो दिस इज अ एंजाइमेटिक प्रोसेस इन विच सीसी बॉन्ड्स जो रहते हैं जनरली इन पॉलीथिलीन पॉलीप्रोपाइन पॉलीसल्फेन वो ब्रेक किए जाते हैं. सो रिमेंबर द व्हाट आर द बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर्स. देन एक फर्स्ट स्मॉल अमाउंट ऑफ साइक्लिक केटल इज एडेड टू अल्किन ड्यूरिंग द पॉलीमराइजेशन. फ्यू ईस्टर ग्रुप विल बी इंसर्टेड इन टू द पॉलीमर. दिस वीक लिंक विल मेक इट बायोडिग्रेडेबल. अगर आप ईस्टर लिंक वो पॉलीमर्स में अगर इंट्रोड्यूस करते हैं सो दैट कैन बी ईजिली डिग्रेडेबल. सो दिस इज अ वेरी गुड थिंग. सो दिस इज ईस्टर लिंकेज इफ यू इंक्रीज इन साइड द पॉलीमर जस्ट बाय एडिंग कंपाउंड्स लाइक साइक्लिक केटल्स ड्यूरिंग द पॉलीमराइजेशन. सो दैट पॉलीमर कैन बी अ बायोडिग्रेडेबल वन. वॉट आर द बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर्स यूज. दीज आर द एग्जाम्पल्स पॉलीहाइड्रोक्सी ब्यूटारेट देन पॉलीहाइड्रोक्सी वेलरेट पॉली एस्पार्टेट पी ए. सो दीज आर द वेरी वेल नोन बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर्स यूज अलॉन्ग विद दैट पी एच बी वी पॉलीहाइड्रोक्सी वैलरिक एसिड. इट इज बींग ऑल्सो बींग अ वेरी पॉपुलरली न्यू यूज एज अ बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर्स. वॉट आर द प्रॉपर्टीज ऑफ दिस बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर. दे आर थर्मोप्लास्टिक. थर्मोप्लास्टिक मतलब क्या है. थर्मली अगर हम लोग कुछ हीट प्रोवाइड करते हैं सो दे कैन मेल्टेड वन. देर दिस प्रॉपर्टीज डिपेंड अपॉन द वेदर दे आर होमोपॉलीमर और कोपॉलीमर. दिस बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर्स आर डक्टाइल लेस इलास्टिक एंड हैव वेरी हाई क्रिस्टलिटी. द स्ट्रेंथ एंड फ्लेक्सिबिलिटी इम्प्रूव विद द इंक्रीज इन द परसेंटेज ऑफ वैलरेट इन द पॉलीमर. पी एच ए आर यू वी स्टेबल लाइक बायोपॉलीमर्स लाइक पॉलीलैक्टिक एसिड. सो दीज आर द प्रॉपर्टीज ऑफ द बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर्स. दे हैव वेरी डिफरेंट प्रॉपर्टी एज कम्पेयर टू द नॉर्मल पॉलीमर्स. यूजेस पी एच ए पॉलीहाइड्रोक्सी अल्कानोइड्स आर यूज इन मेकिंग मोल्डेड गुड्स पेपर कोटिंग नॉन वोन फैब्रिक फिल्म एडेजिव एक्सेट्रा. मेडिकल फील्ड्स में बहुत सारा इसका एप्लीकेशन है बिकॉज दे आर यूज एज अ सूचर्स एंड इन ऑर्थोपेडिक्स. सूचर्स मतलब जब भी कोई ऑपरेशन होता है उसमें कट्स किए जाते हैं उसके बाद वापस उसको ज्वाइन करने के लिए सूचर्स बोलते हैं. मराठी में उसको टाके बोलते हैं. सो सूचर्स एंड इन ऑर्थोपेडिक्स. ऑर्थोपेडिक्स मतलब बहुत सारे जॉइंट जो रहते हैं वो ये बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर्स के बनाए जाते हैं. देखेंगे हम लोग नेक्स्ट स्लाइड्स में इन द यूजेस. बायोमेडिकल यूजेस ऑफ दिस पॉलीमर. पॉलीमर्स के बायोमेडिकल यूजेस क्या है. मेडिकल में उसके यूज क्या है. ऑलरेडी आई हैव टोल्ड इन द फर्स्ट सेशन ऑल्सो पॉलीमर्स आर नाउडेज रिप्लेसिंग मेनी पार्ट्स नॉट ओनली वुड ग्लास मेटल बट दे आर ऑल्सो इंट्रोड्यूस इनसाइड आवर बॉडी. हमारे बॉडी के बहुत सारे जो पार्ट्स हैं
वो पॉलीमरिक कंपाउंड्स के बनाए जाते हैं. सो वी कैन से आवर बॉडी में भी पॉलीमर आ गए हैं. सो लेट अस सी, सिंथेटिक पॉलीमर्स आर यूज इन द डे टू डे लाइफ इन द डिफरेंट बायोमेडिकल एप्लीकेशंस. एज दिस पॉलीमर्स आर बायोस्टेबल, बायोस्टेबल रहते हैं तो वो ब्लड पम्प्स, हार्ट वॉल, स्केलेटल जॉइंट्स, किडनी एक्सेट्रा बनाने के लिए पार्ट बनाने के लिए यूज़ किए जाते हैं. सो व्हिच आर द पॉलीमर्स, पॉलीटेट्राफ्लोरेथिलीन पीटीएफई, पॉलीस्टायरीन पीएस, पॉलीएमाइड्स एंड पॉलीयूरेथेन्स. सो हार्ट वॉल्स, स्केलेटल जॉइंट्स वगैरह बनाने के लिए इसका यूज़ किया जाता है. देन विच आर पॉलीमर्स विच आर बायोडिग्रेडेबल, सो दे कैन ऑल्सो बीन इफेक्टिवली वेरी यूज टू मेटाबलाइज और एक्सक्रीटेड. बेसिकली दीज आर द बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर्स, दे डू नॉट रिमेन इनसाइड द पॉलीमर. आफ्टर अ वीक दिस पॉलीमर इज स्लोली हाइड्रोलाइज इन टू द मोनोमर्स एंड विच आर मेटाबलाइज इन द बॉडी. बॉडी में ही वो डिग्रेड हो जाते हैं. कॉन्टैक्ट लेंसेज, लेंसेज जो बनाए जाते हैं आइज में डालने के लिए, सो दैट इज प्रिपेयर्ड बाय द पॉलीमिथाइल एक्रेलेट पॉलीमर के. सो इट इज यूज फॉर हार्ड कॉन्टैक्ट लेंसेज. नाउडेज फ्लेक्सिबल और सॉफ्ट कॉन्टैक्ट लेंसेज आर ऑल्सो यूज मेड फ्रॉम द लाइटली क्रॉस लिंक एंड वाटर सोल्यूबल पॉलीमर्स विच यूजेस हाइड्रोक्सीथेल मिथाइल एक्रेलेट सिस्टम. सो कॉन्टैक्ट लेंसेज के लिए उसका यूज किया जाता है. देन आर्टिफिशियल किडनीज, इट इज़ अ वेरी रिसेंट एप्लीकेबिलिटी वॉट वी कैन से. कन्वेंशनल हॉस्पिटल्स इक्विपमेंट इज बल्कली, हेंस सिंथेटिक पॉलीमर्स लाइक मोल्डेड पॉलीएक्रिलेट विच प्रिवेंट द ब्लड क्लॉटिंग कैन बी यूज. रेयन फाइबर्स, पॉलीकार्बोनेट्स, सेल्युलोज एसिटेट फाइबर्स कैन ऑल्सो बी यूज. देन आर्टिफिशियल ब्लड वेसल्स, ब्लड सेल्स बनाने के लिए भी उसका यूज किया जाता है. सो दिस पर्टिकुलर कंपोनेंट इज हैविंग लॉट ऑफ बायोडिग्रेडेबल नेचर एंड दे कैन बी रिमूव फ्रॉम द सिस्टम बाय एक्सक्रीशन. जो भी पॉलीमरिक कंपाउंड यूज किए जाते हैं दे डू नॉट रिमेन परमानेंटली इनसाइड आवर बॉडी, दे आर रिमूव एज द बायोडिग्रेडेबल आर इन नेचर. सो दे आर रिमूव फ्रॉम द बॉडी थ्रू द प्रोसेस ऑफ एक्सक्रीशन. सो दिस इज अ वेरी गुड एप्लीकेबिलिटी. सो गो थ्रू दिस पर्टिकुलर प्रॉपर्टी. द बायोमेडिकल यूजेस ऑफ पॉलीमर इज वन ऑफ द वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट टिल नाउ व्हाट वी हैव सीन. सो दिस इज अ थिंग व्हाट वी हैव टिल नाउ सीन इन दिस पर्टिकुलर टॉपिक पॉलीमर्स. थैंक यू वेरी मच. गो थ्रू दिस पार्ट. सी यू इन द नेक्स्ट सेशन विथ सम अनदर टॉपिक.